so happy to be back here, and thank you. Because of Cash, I'm here today. Congratulations to Cash and Krishna for Marne Bhi Do Yaro. They are like my family, and Cash ne direction kiya isme. And I've seen a couple of things. It is amazing. Matlab, Cash, Deepshi, and me are the three musketeers. Three musketeers. BFF. So, I can't say anything. Matlab, I'm so proud of her. And congratulate to entire team Marne Bhi Do Yaro. And of course, Krishna hota hai, toh comedy toh saath mein jaati hai. So I'm sure people are going to like this. And I am waiting to watch this film because do baar main trial miss kar chuki hu, and this baar main nahi karna chahti. Thank you. All yours. Yeah. Hi. First of all, a big congratulations to my dear, fantastic, super fantastic friend Kashmira and her husband. They have done a fabulous job. I've seen the film. I'm very excited about it. It's so encouraging to know that when people strike out to realize their dreams, it's such an amazing thing that it's finally come to reality and we'll finally get to see it on screen. So here's wishing Kashmira and Krishna the very best. Thank you. मैंने इसमें एक बड़ा important character किया है और ये कश्मीरा की सबसे बड़ी मेहनत का नतीजा है जो आज ये हम दिन देख रहे हैं और मैं ये बताऊंगा कि मैंने अपनी ज़िंदगी की इनिशियल फिल्मों में से विच वॉज इन 1982 आई डिड जाने भी दो यारों और अब आफ्टर अबाउट 37 इयर्स आई एम डूइंग दिस फिल्म मरने भी दो यारों तो इट्स अ फुल सर्कल तो जैसे वो पिक्चर एक कल्ट फिल्म बनी थी मुझे लगता है कि ये फिल्म भी ऐसे ही एक कल्ट फिल्म बनेगी थैंक यू So of course Krishna and Kashmira, I call her Cashew, they are very dear to us and we are not expecting anything less at all because they are both so hilarious even in person. So we've got a little sneak peek being so close to them, of course we had that privilege to see it, but it's awesome and I'm so proud of her with every poster launch and with everything that she comes up with. She's truly a power lady and I'm wishing her all the very best. And of course, Krishna ke liye to jitna bole kam hai because he is a bundle of energy that can never be matched. From his dancing to his comedy timing to everything that he does. And Cash has already proven herself with even the mark of going to Cannes and winning her, yes. You know, making that mark in yes. her life. And of course, I think you all can look forward to a great entertaining movie that's going to come out. Yes. बिल्कुल नहीं। I don't think so. She's not that easy. And they've not come to this position in life, Riayat Bharatkar, because obviously you have to give it your best. And I think both Kashmira and Krishna are completely dedicated with their work. And now that this is their baby project, so बिल्कुल भी they, I'm sure they've not left any stone unturned. I think हम जिस इंडस्ट्री में हैं, चाहे हम हो, आप हो। कोई ऐसी चीज़ नहीं हो सकती जिस पर आप कॉम्प्रोमाइज़ करके आगे चले जाते यू हैव टू गिव इट योर 100% इवन इफ योर शॉट इज़ नॉट ओके यू विल टेक इट अगेन सो व्हेन यू आर मेकिंग सच अ थिंग यू कैन नॉट गो रॉन्ग आपको चाहे रीटेक 10 बार करने पड़े चाहे वो एक्टर भी कर रहे हैं सब लोग वो मेहनत करते हैं टू गिव दैट फाइनल गुड प्रोडक्ट दैट पीपल कैन सी या Kashmira is totally like a
funny bone in person as well as I'm sure she's added all her humor squeeze karke is movie mein. So I think Farah has that tinge of humor in her movies and so does Zoya, but I think more close to maybe Farah. But I think she's going to be out and out hilarious and humorous. Karan, iske alawa Bigg Boss 13 aane wala hai. I hope aapne promo dekha hoga. Kya kehna chahenge is saal ka jo Bigg Boss hai uske liye kya kehna chahenge? Well, of course Bigg Boss ek aisa show hai jiske liye sab log bahut intezar karte hain and things are looking different also here again, so I would just like to wish the team all the best and I hope the viewers get another exciting and masaledar season to watch. Halanki sab log kehte hain are kya ho raha hai lekin sabko dekhna bhi wahi hai, so enjoy it. All the best. Well, I didn't know about that. Aarti? Yes, Aarti. Yeah. Okay. So, all the best to Aarti. Well, हम लोग गए हैं तो कुछ अगर हमसे टिप्स लेनी है तो ले लेना. शायद हमारी वाली ना वर्क करें, but still we can kind of. हम मतलब करण और गौरव. हाँ, because हम नहीं. गौरव is here. So, we I think अगर मिल जाएगी या कुछ बात होती है तो ज़रूर हम लोग. But Aarti is a sweet girl. I'm sure she will do well, and we want to wish her the best. Thank you, sweet girl. So I'm worried. So that's why she can take tips from us. So stay worried only inside. Or maybe we can look forward to seeing her salty side, you know? Yeah, you never know. Yeah? Thank you. ऐसे बात नहीं करो. ऐसे बात नहीं होती. Of course, Kashmira has been a very close friend, very old friend. और जब आपका कोई अपना अपनी मेहनत से बहुत वक्त सपना लेकर उसे बनाता है तो आप उस प्रोसेस का हिस्सा होते हैं. आप सालों सुनते हैं उसके बारे में, आप जब भी मिलते हैं तो आप उसका अपडेट लेते हैं, आपको हमेशा पता होता है. तो मेरे सामने ये पूरा प्रोसेस यहाँ तक पहुँचा है, सो ऑफ कोर्स मैं सपोर्ट करने के लिए, उन्हें इनकरेज करने के लिए यहाँ पर. क्या एक्सपेक्टेशन है आज के ट्रेलर से, स्पेशली फिल्म तो बाद में होने वाली, पहले ट्रेलर आने? बहुत सारी हंसने की एक्सपेक्टेशन है मेरी, बहुत सारे एंटरटेनमेंट की एक्सपेक्टेशन है, बहुत सारे मज़े की एक्सपेक्टेशन है. सबको ज़रूरत है ऐसे एंटरटेनमेंट की, ऐसे मज़े की. और आई थिंक कृष्णा से बेहतर कौन हो सकता है उसका पोस्टर बनने के लिए कि आप आइए सिनेमा हॉल में फिल्म देखने और हम आपको एंटरटेन करेंगे. सो आई थिंक वो गारंटी तो आपको यहाँ दिख रही है. एंड आई एम श्योर हस्बैंड वाइफ ने मिलकर अच्छी खिचड़ी पकाई होगी. सर कृष्णा की बात कर रहे हैं, यू नो वी हैव डिस्कशंस विद अमिताभ बच्चन हो गए, एंटरटेनमेंट हो गया, द वे ही गेम्स अ कैरेक्टर, जो एक कैरेक्टर वो प्ले करते हैं वो हमेशा से यूनिक रहता है. आई मीन ऑफ कोर्स जो शोज होते हैं उसमें तो अलग होता है, बट व्हेन इट कम्स टू अ फिल्म वो कंप्लीटली डिफरेंट एक अवतार में नजर आते हैं. सर आर यू अ फैन ऑफ कृष्णा अभिषेक कॉमेडी दैट वे? नो ऑफ कोर्स, यू नो हम एज फेलो एक्टर्स एंड एज फ्रेंड्स एज कॉलीग्स एक दूसरे के टैलेंट को सिर्फ यू नो आपने देखा होता है, बट खुशी होती है दिल से जब हम में से कोई उठकर यू नो अच्छा बड़ा काम करता है, उसको सराहना मिलती है. कृष्णा इज ऑलवेज बीन वेरी वेरी टैलेंटेड एंड आई थिंक वो जितनी वैरायटी उनमें है इस फिल्म में उस वैरायटी को दिखाने का पूरा मौका है, क्योंकि वो बहुत सारे कैरेक्टर्स प्ले करेंगे, बहुत सारे गेटअप्स में देखेंगे एंड होम प्रोडक्शन का पूरा फ़ायदा उठाया जाएगा और टैलेंट को शोकेस किया जाएगा. That's very smart of you. It's actually a very glorified guest appearance. Goldie Behl, who's the producer and the creative head of the show, called me. Or Rose Movies aur Goldie ke saath pehle bahut acha kaam kar chuke the. Novanil Chakrabarti ki novels hain called The Stranger Books. Uske upar based hai. It's a thriller. It's quite sexual, and this is probably the boldest role I've ever done. My character has shades of the 50 shades that you know, and my character is the only character jo book mein nahi hai. So apart from all the characters that are there in the book, this character is not there in the book, so it's the surprise element in the show. It's a guest appearance, but it's quite exciting. Yeah, how's the experience going on over there? There's too many people talking. I gets very difficult to you'll have to get them to keep quiet. ऐसे तो मैं शॉट भी नहीं देता. द एक्सपीरियंस वॉज फैबुलस, लाइक आई सेड गोल्डी कॉल्ड मी एंड दैट वॉज बाई इटसेल्फ यू नो अ ग्रेट एडवांटेज टू बी अ पार्ट ऑफ समथिंग दैट यू
when you've collaborated well with somebody, it's always nice to work again. And he was so excited about this character, Aditya Grover, that I play, because, like I said, ye book ka hissa nahi hai. Toh jisne bhi wo thriller, suspense book padhi hai, usko is character ke baare mein nahi malum. And so it's like the tadka in the story. It's like the added flavor in the story. I'm quite excited because, like I said, this is the boldest that I've ever done, and let's see what people say. Thank you. Thanks. मैं फिल्म देख चुकी हूँ. हमारा एक ट्रायल हुआ था फैमिली का, तो मैं फिल्म देख चुकी हूँ, तो मैं ज़्यादा कुछ कह नहीं सकती हूँ. पर मुझे लगता है कैश का ये फर्स्ट डायरेक्टोरियल वेंचर है, एंड मुझे उससे अपनी सारी बेस्ट विशेस देनी है. उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी फिल्मों में काम किया. यस बॉस, जंगल, एक उन्होंने बहुत अच्छी मराठी फिल्म भी की थी. शी इज़ अ वेरी सीनियर आर्टिस्ट, एंड आई वॉन्ट टू गिव हर ऑल माई बेस्ट विशेज. एंड आई हैव सीन द फिल्म, एंड आई एम होपिंग टू हैव lots of fun. I hope everyone laughs a lot in the film, because that's the intent of the film, and Krishna's work all his life has been laughter. So yeah. So in dono duo ke bare mein kya kehna chahenge? Rishabh, oh yes, Rishabh ka debut hai, and he's a very sincere boy. I remember jab wo shoot kar raha tha, usne kuch 2 mahine tak salt bhi nahi khaya, which I think is unreal, because it's amazing level of dedication. I want to wish him very well for his upcoming future, and I hope he gets a lot of good work. Thank you. Yeah, ready? Yes. Yes, sir. No. Is there balcony? Yeah. One more. Yeah, madam, yeah. Is there balcony? Yes, sir. Look, center. Look, ma'am. Look, center, ma'am. Look. Center, please. Yeah, center. Krishna, sir. Center. Sir, yeah. Look, ma'am. Yeah, center. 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 Krishna, sir. Look. Yeah. Ma'am, yeah. Center, please. A camera, please. One more. Ma'am. Krishna, sir. Kashmir, ma'am. इधर चलो मैम कृष्णा सर आए तुम इतना ऊपर लगा के वेट यार बढ़िया साइड मैं ये कास्टिंग नहीं भी करती तो मैं जहन में रहता हूँ. घर में रहते हैं. घर में रहते हैं, दिल में रहते हैं, जहन में तो रहते ही है. और जो रोल इनके लिए लिखा है, इनको ध्यान में रखे ही लिखा है. मैं आपको ये डेफिनेट प्रॉमिस कर सकती हूँ कि जिस तरह से कृष्णा इस फिल्म में दिखाई देंगे आपको, ऐसा किसी ने इसको प्रेजेंट किया भी नहीं होगा, क्योंकि I love him and I showed the man that I love on screen. So. ताली मार रहे लोग. हाँ, डेफिनेटली प्रेशर था.
थोड़ी टेंशन हो रही थी क्योंकि पैसा खुद ही को लगाना था. अभी तो क्या आप लोग आते हैं तो हमारी बहुत सारी फिल्में आती रहती हैं तो तब टेंशन नहीं रहती, मैं बहुत फ्री रहता हूँ. हाँ ठीक है चलो देखेंगे क्या होगा. चलो देखा होता है एक फिल्म के लिए हर आदमी मेहनत करता है. वो कहते हैं ना बहुत साल पहले सिनेमा ने मुझे इंट्रोड्यूस किया था तो आज मैं एक छोटा सा खुद एक सिनेमा लेकर आ रहा हूँ तो बड़ी टेंशन होती है. इतनी कॉमेडी करते हैं हम लोग. टचवुड एक अच्छी बात है कि जितने सालों से कॉमेडी कर रहे हैं वो लकीली बहुत सक्सेसफुल रही है. हमारे शो सारे सक्सेसफुल रहे हैं. अभी भी जो कपिल शर्मा शो हम कर रहे हैं हम लोग सब पूरी टीम साथ में आ गई हैं. इट्स अ नंबर वन शो अगर आप बोलो तो हिंदू. हमारी जो TRPs हैं हम लोग टचवुड आप लोगों की वजह से हर दूसरे तीसरे वीक हमारे सेट पे केक काटते हैं कि हमारी 4 के ऊपर TRP आई है जो कि आज की डेट में बहुत बड़ी बात है. तो ऐसे वक्त में जब आप एक फिल्म लेकर आते हो तो थोड़ी सी टेंशन होती है कि लोग कैसे एक्सेप्ट करेंगे क्या होगा. और हाँ टेंशन तो बड़ी हुई थी लेकिन इस फिल्म ने मुझे लिखना सिखा दिया. मैं हमेशा बहुत लोगों को कहता हूँ कि जब ये फिल्म बनी तो मैंने लिखना सीख लिया क्योंकि मैंने बहुत सारे चेक लिखे हैं. क्योंकि कैश को नहीं लिख सकता था ना. थैंक यू सो मच आपने मेरी इतनी तारीफ की. जो आपने बात कृष्णा भैया के लिए बोली है एक्चुअली मैं बहुत लकी मानता हूँ अपने आपको. कृष्णा भैया कैश इन दोनों का एक्सपीरियंस 10-15 साल का है प्लस कंसिस्टेंटली दे आर वर्किंग एंड वॉट एवर दे आर डूइंग दे आर द बेस्ट. भैया हो गया टाइमिंग हो गई इनकी कैश इनका मतलब इनसे मैंने सीखा है. मैंने एक्टिंग सीखी है इनसे. कश्मीरा ने मेरे को कि आज की डेट में ओवर एक्टिंग वो सब जमाना खत्म हो चुका है कि अब सेटल का जमाना आ गया तो मुझे बहुत कुछ बताया कि नहीं कि ये करना है. मेरी बेसिक्स इन्होंने बहुत क्लियर किए. कृष्णा भैया के साथ मैं कम से कम 250 स्क्रिप्ट में बैठ चुका हूँ क्योंकि वो लगातार शोज करते हैं इनका कॉमेडी सर्कस ड्रामा कंपनी उसके बाद कपिल शर्मा शो तो मैं हर स्क्रिप्ट में इनके साथ बैठता ही हूँ. तो उनकी टाइमिंग मेरे को देखने से एक तरह से मेरी प्रैक्टिकली मेरे इंटर्नशिप चल रही थी तो उनसे मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला. करेक्ट. इसमें आपने क्या दिखाने की कोशिश की यू नो टेकिंग सम एलिमेंट्स फ्रॉम द शोस एज वेल एज द मूवीज व्हिच ही हैज ऑलरेडी डन. सी कृष्णा इज इटर्नली फनी यू नो. इनको देखकर एक चेहरे पे मुस्कुराहट आती है यू नो. लोग हंसते हैं उनके सारे एपिसोड्स याद आते हैं. तो अभी 10-12 साल से लगातार टेलीविजन पे कॉमेडी करते आए लेकिन मैंने कृष्णा का वो रूप देखा है जो आप लोगों ने में से किसी ने नहीं देखा होगा जो उनका एक इमोशनल साइड है. बेसिकली कृष्णा इज अ ब्रिलियंट एक्टर. तो टू बी अ गुड कॉमेडियन यू हैव टू बी अ ब्रिलियंट एक्टर ऑल्सो. लेकिन उनका जो इमोशनल साइड है थोड़ा यू नो रोमांटिक साइड नहीं दिखाया मैंने जानबूझ के लेकिन उनके सारे कुछ ऐसे भी पहलू है एज एन एक्टर जो हमने अभी तक फिल्मों में देखे नहीं वो मैंने इस फिल्म में दिखाए. लेकिन एक चीज़ तो है कि मैं बहुत स्टाइलिश लगा हूँ आप देखेंगे. मैं इस फिल्म में नहीं वहाँ सपना बना देते ना मेरे को. मैं सपना बनता हूँ. अभी अलग अलग कैरेक्टर्स करने लगे हम लोग सब लोग. मज़ा तो आता है मुझे बहुत डेफिनेटली मज़ा आता है. पैसे बहुत मिलते और मैं खर्चा कर लेती. लेकिन इसमें आप देखेंगे मेरा इंट्रोडक्शन देखेंगे ऐसा इंट्रोडक्शन मैंने आज तक जो भी छोटी फिल्में की हूँ मैंने कई छोटी फिल्में भी की बड़ी फिल्में भी की हैं बड़ी फिल्में लेकिन मुझे ऐसा इंट्रोडक्शन आज तक किसी ने भी नहीं दिया जो मैं इस फिल्म में. मेरा आप गाना देखेंगे जो हम अभी धीरे धीरे गाना लॉन्च कर रहे हैं अभी आज तो प्रोमो लॉन्च है हम लोगों का. मैं ऐसा कभी नहीं लगाऊँ मतलब मेरी एक्सपेक्टेशन से थोड़ा सा बेटर ही लगाऊँ. अगर मैं अपने आप को 40% मानता हूँ तो मैं शायद इसमें 80% लगाऊँ फिल्म. बजट नहीं था प्रोड्यूसर बहुत स्ट्रिक्ट था इसलिए मैंने एक ही टेक दी. नहीं नहीं शी वॉज वेरी स्ट्रिक्ट. ये मुझे इन्होंने एक्चुअल डायरेक्ट किया है. मैं एक ऐसा एक्टर हूँ कि मैं हमेशा बोलता हूँ कि अगर मुझे कोई डायरेक्ट करने वाला मिले जैसे हम शोज भी करते हैं रोहित सर भी मुझे बोलते थे कि कृष्णा इस लाइन को ऐसे बोलना है इसको ऐसे कर थोड़ा उस तरीके से कर. तो कश्मीरा ने मुझे उस तरीके से डायरेक्ट किया. शी इज़ टू स्टॉप मी कि नहीं इसमें तू ओवर कर रहा है गाने में ना इतने ओवर एक्सप्रेशन मत दे है ना तो थोड़ा सबड्यूड हो जा. तो मुझे काफ़ी कंट्रोल करती थी. मुझे कंट्रोल करने वाला कोई चाहिए तो शी हैज़ कंट्रोल्ड मी. एक प्रैक्टिस है ना 13 साल से. हाँ हाँ अभी जा रहे हैं हम लोग 4-5 दिन बाद. सबसे अच्छी बात है कपिल इज सो स्वीट
क्या बोलते हैं, मैं तो ये तो मेरा आई थिंक कुछ चौथा इंटीग्रेशन होगा कपिल के शो में ही, मतलब मैं खुद भी शो में हूँ. मैं सनी लियोनी के साथ मेरे गाना लॉन्च हुआ था लवली एक्सीडेंट, तो उसकी भी मैंने इंटीग्रेशन किया था. फिर एकता कपूर के साथ और तुषार के साथ में गया था जब हमारी वेब सीरीज़ आई थी बू ऑल्ट बालाजी के लिए, तो हम साथ में इंटीग्रेशन के लिए गए थे. तो अभी ये भी इंटीग्रेशन हम कर रहे हैं थैंक्स टू हिम. किनको किनको? अच्छा हाँ, जो आए अंदर. ओके, ऑन अ पॉजिटिव नोट के बस नहीं आए वो, नहीं आए. नहीं, ही लव्स मी वेरी मच, वो हमें बड़ा प्यार करते हैं. लेकिन जहाँ तक मेरे करियर का सवाल रहा है, हम लोगों ने खुद ही मेहनत की है अपना नाम बनाने के लिए. नहीं तो वो अगर मेरे लिए कोई फिल्म प्रोड्यूस पहले कर देते तो शायद मैं तब से फिल्में कर रहा होता, है ना. बट सॉरी टू इंटरप्ट, मैं एक बात बोलना चाहता हूँ. आई हैव नेवर सीन कृष्णा भैया इतने हार्ड वर्किंग पर्सन है. ये कोई भी आप स्क्रिप्ट देखते हैं कैसे वर्क होता है, वो तीन तीन चार चार घंटे खुद मेहनत करते हैं, सेल्फ स्टैंड पर्सन है, किसी का कोई रूल नहीं. लेकिन वो ठीक है, उनका गुड लक जो भी मेरे साथ होगा. आई हैव सीन हिम, आई नो ही विल बी हैप्पी वॉचिंग अस के हम कर रहे हैं ये. लेकिन हमने कोई सपोर्ट नहीं लिया उनसे किसी भी चीज़ का. घर में भेजा, बड़ी नर्वस हो गई थी वो तो. शी वॉज वेरी वेरी नर्वस, हाँ बहुत घबरा गई थी. लेकिन अभी वो क्या होता है, स्टेज पे सब घबराते हैं, फिर अंदर जाने का सब फूटने लगते हैं एक एक हफ्ते दस दस दिन बाद, तो वो भी फूटेगी मुझे पता है. आज आप एपिसोड में देखना, मैंने सलमान भाई ने दोनों ने उसको काफ़ी टिप्स दिए हैं. भाई ने भी उसको बहुत समझाया. मैंने जाते जाते सलमान भाई को ये भी बोला कि इसकी पूरी क्लास लेना आप और इसको सबसे ज़्यादा डांटना, क्योंकि अभी भाई तो हमारे प्रोड्यूसर भी हैं, है ना. और हमें प्यार भी बहुत करते हैं, वी लव हिम. मुझे सलमान सर का बहुत सपोर्ट रहा है, अगर मैं कहना चाहूँ तो. जब हमने हमारे शोज़ भी शुरू किए, कॉमेडी नाइट्स बचाओ रोस्ट फॉर्मेट था, कोई एक्टर आने को तैयार नहीं था हमारे शो पे. मैं आपको बताऊं, हमारी शूटिंग्स कैंसिल भी हुई थी. सलमान खान इज़ द फर्स्ट हीरो टू कम ऑन द शो. उन्होंने कहा नहीं मैं आऊँगा, मैं तुम लोगों को सपोर्ट करता हूँ. तो आई थिंक मेरे जब बेबीज भी हुए थे तो मैं सलमान भाई के घर पे पार्टी पे, हम मैं और कश्मीरा थे, तो उन्होंने ही हमें कन्विंस किया था कि नो यू शुड हैव बेबीज, यू शुड प्लान अ फैमिली, तुम करो, हम तुम्हारे साथ हैं. माई फादर वॉज वेरी अनवेल, माई फादर हैड कैंसर. मुझे सामने से फ़ोन आया था सलमान भाई की टीम का कि उन्होंने किसी डॉक्टर को बोला हुआ है, किसी भी तरीके की तकलीफ़ नहीं होगी. तो पता नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि उनसे पता नहीं हार्ट का मेरा कनेक्शन है. और जितने बड़े वो सुपरस्टार हैं, उनका हार्ट उतना ही उससे भी बड़ा सुपरस्टार है. मतलब ही, आई रियली लव हिम. ही इज़ अ ट्रू सुपरस्टार. अगर ट्रू सुपरस्टार हमारी इंडस्ट्री में, मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर कोई है तो सलमान. देखिए, फिल्म बनाने से ज़्यादा डिफ़िकल्ट है एक लाइफ साथ में बनाना. तो कृष्णा और मैं जो भी प्रॉब्लम्स आते हैं वो साथ में ही सॉल्व करते हैं. हमारे कभी झगड़े ऐसे हुए नहीं है, या झगड़े हुए तो हमने खुद आराम से सॉल्व किए, लाइक अ गुड हैप्पी कपल. अब मैं डायरेक्टर हूँ, वो प्रोड्यूसर है, तो हमने वही फॉर्मेट इधर भी यूज़ किया. ऑब्वियसली ये एक करियर चेंज है मेरे लिए. ऑफकोर्स आई विल नेवर स्टॉप बींग एन एक्टर, वंस एन एक्टर ऑलवेज एन एक्टर. लेकिन मैंने बहुत ही दिग्गज लोगों से सीखा है, बहुत ही बड़े बड़े डायरेक्टर्स के साथ काम किया है, जिन्होंने मुझे सिर्फ कैमरा के आगे नहीं रखा, बहुत कुछ सीखा है. चाहे वो राम गोपाल वर्मा हो, महेश मांजरेकर जी हो, अजीज़ मिर्ज़ा साहब हो, इन सब से. तो मेरा ये छोटा सा ट्रिब्यूट उनके लिए है कि मैं सिर्फ एक्ट नहीं कर रही थी, मैं उनको बहुत अच्छी तरह से देख रही थी और सीख रही थी. तो वी सॉल्व अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स. लाइफ की तरह है, लाइफ में डायरेक्शन चाहिए और फिल्म में एक डायरेक्टर चाहिए. बट आई रियली वांट टू से वन थिंग के कश्मीरा ने मुझे जब ये लोकेशन देकर आई थी, हमने फिल्म को यूरोप में शूट किया, ये लोकेशंस देकर आई, मैंने इनसे सिर्फ थोड़ा बहुत पूछा था फिल्म के बारे में इनिशियली, व्हेन शी वांटेड टू स्टार्ट अ फिल्म. जब इन्होंने मुझे सब्जेक्ट सुनाया तो आई वॉज रियली सो हैप्पी कि इतना बढ़िया सब्जेक्ट. नहीं तो डेफिनेटली मैं अपने पैसे नहीं लगाता,
है ना, प्रोड्यूसर बनना कोई आजकल बड़ी टेंशन का काम हो गया भाई, कहाँ पिक्चर बेचो, ये करो, वो बहुत टेंशन हो जाती है. बट आई न्यू दैट जब इसने मुझे पूरा नरेशन दिया, मैंने बोला नहीं कैश दिस इज रियली परफेक्टली फाइन, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आई थिंक वी शुड मेक दिस फिल्म. एंड ऋषभ इसीलिए नहीं कि मेरा भाई है या मैं इसे प्यार करता हूँ तो हमने इसको लॉन्च कर दिया, होता ना घर का बच्चे को लॉन्च कर दो, तो मैं बहुत बिजनेस माइंडेड हूँ, बहुत ज़्यादा. मैं ऐसे लॉन्च करके अपने पैसे बर्बाद नहीं करने वाला, तो मुझे पता था कि कहीं ना कहीं ही इज़ अ वेरी गुड एक्टर, ही इज़ डन अ रियली इज़ डन अ वंडरफुल जॉब, बहुत नेचुरल काम किया, ऐसा लगता नहीं कि इसकी पहली फिल्म है. तो मैंने इसके रशेज क्या बोलते हैं, इसके रफ वो नहीं होता, वो रफ कट छोटे कैमरे से शूट करते हैं, क्या बोलते हैं रिहर्सल्स टाइप, तो वो इसने इससे करवाया था जो मैंने पहले देखे थे. और मैंने बोला नहीं यार ये अच्छा काम कर रहा है, वी शुड कास्ट हिम ओनली. और उसके बाद फिर ये प्लान बना फिल्म का. मैंने इसमें अलग अलग किरदार निभाए हैं, सबसे अच्छी बात मेरा मेरे साथ अलग अलग किरदार हैं. मैं इसमें 80 साल का बुढ़ा बना हूँ, 50 साल का बुढ़ा बना हूँ, मेरा जो हिट कैरेक्टर है सपना वो भी है फिल्म के अंदर आपको मिलेगी. तो ऐसे कई अलग अलग कैरेक्टर हैं जो मैं निभा रहा हूँ, और मैं सूत्रधार हूँ फिल्म का. मैं फिल्म को फिल्म का स्क्रीन प्ले जो आगे बढ़ा रहा हूँ वक्त, आई थिंक अभी मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा, अभी आप लोग जब प्रोमो देखेंगे, अभी आप लोग खुद प्रोमो देख के बताइएगा कि आप लोगों को, उसके बाद भी एक इंटरव्यू लेंगे. हाँ उसके बाद फिर इंटरव्यू करेंगे तो आपको ज्यादा समझ में आएगा. थैंक यू थैंक यू थैंक यू.